तो गैस हम लगाने वाले हैं साइकिल के अंदर पंचर। पंचर लगाने से पहले हमने पंचर ढूंढ के उस पर निशान लगा देते कहाँ पर हमारा पंचर है। देन अब हम इसको रेगमाल से घिस रहे हैं। घिसने के बाद में हमने इस पर लगाया सलोचन। सलोचन थोड़ी देर के लिए हमने सुखा दिया। उसके बाद हमने पंचर लगा के इसको पेचकस से पीटते रहे थोड़ी देर तक, ताकि परफेक्ट फिक्स हो जाए। फिक्स होने के बाद में हमने इसको दोबारा से चेक किया अच्छे से चेक करने के बाद में उसने वाल लगाया। वाल लगाने के बाद हमने उसमें भरी हवा। हवा भरने के बाद हमने दोबारा से चेक किया पंचर तो नहीं है। पंचर चेक करने के बाद हमने हवा निकाली। देन उसके बाद में हमने उसको ट्यूब को फिट कर दिया। फिट करने के बाद में देख लो यार, हमारा पंचर हो गया ओके। और ओके करने के बाद में भाई हमारी साइकिल लग रही है कैसे, दोनों टायरों में हमने हवा भर दी। और ये है मेरा भांजा जिसकी साइकिल